नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NVS GSA की टाइपिंग टेस्ट की डेट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी प्रकार के जॉब अपडेट, वैकेंसी अपडेट या रिज़ल्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल निटिजन ट्यूटर सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि आने वाली कोई भी न्यू अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों एनवीएस का जो रिज़ल्ट है दोस्तों, उसके लगभग आपके 2 से ढाई महीने बाद आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है। तो इस हिसाब से जो आपका टाइपिंग टेस्ट है दोस्तों, वो सितंबर के मंथ में लिया जाएगा। आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो एक्सपेक्टेड है कि सितंबर मंथ में आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। और साथ ही दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट की डेट से 1 महीने पहले ही आपको नोटिफिकेशन दे दिया जाता है। उस नोटिफिकेशन के थ्रू आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी पड़ती है कि आपको किस लैंग्वेज में अपनी टाइपिंग करनी है। फिर वही जो आपने लैंग्वेज सेलेक्ट करी है, उसी लैंग्वेज का आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है एग्ज़ाम टाइम पर। ठीक है दोस्तों। और बात करें दोस्तों आपके उसकी टाइपिंग टेस्ट के प्रोसेस की, तो वहाँ पर आपको टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले 2 मिनट्स का डेमो दिया जाता है। कोई भी पहरा दिया जाता है जिसे आपको टाइप करना होता है। तो आप वहाँ पर अपने कीबोर्ड्स की सारी बटन्स चेक कर सकते हैं कि सारी प्रॉपर्ली वर्क कर रही हैं या फिर नहीं। और फिर आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होता है। तो आपको 2 मिनट का डेमो दिया जाता है। तो जिनके भी अच्छे मार्क्स हैं, जो भी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं, उन सभी को अपने टाइपिंग टेस्ट की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। और जिनके ज़्यादा कट ऑफ से बहुत ऊपर मार्क्स हैं, उनको अच्छे से अपनी तैयारी करनी चाहिए फाइनल सिलेक्शन के लिए। ठीक है दोस्तों। तो फ़िलहाल तो अभी ऑफिशियल डेट नहीं आई है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो सितंबर में लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आती है हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे अगले वीडियो में एक न्यू अपडेट के साथ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी प्रकार की और अपडेट पाने के लिए हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।